अच्छा लगा? हाँ। बेहतरीन ट्रीटमेंट। हाँ। ठीक, ओके। ये ठीक, कोई बात ना। ठीक है, ठीक है। आपको दुआ भी कराएंगे सब स्नैक वालों से। स्नैक जो वीडियो देखते हैं सब उनसे नहीं, थैंक यू भाई। ट्रीटमेंट है भाई, मैं भी एकदम स्वस्थ हूँ, अच्छा हूँ, हेल्दी हूँ। और कहने में और वहाँ इनमें सर्वाइकल बना हुआ था पहले से, शोल्डरों में दर्द रहता था, सर में दर्द रहता था, इनके नीचे मांसपेशियों में दर्द रहता था, और ये ज्यादा सीढ़ी वीटी चढ़ते तो काफी सांस मिल जाती थी। अब इनकी न तो सांस मिल रही है और इनके न सिर में दर्द आया उसको। क्या नाम है, हमें कुछ ही टाइम इन्हें ट्रीटमेंट देते हुए हुआ है जैसे। और ये अच्छा खुशी महसूस कर रहा था, मतलब आप खुश रहे, स्वस्थ रहे और बढ़िया रहे। 14 दिन में आप क्या महसूस कर रहे हैं? बिल्कुल ठीक, स्वस्थ महसूस कर रहे हैं। अरे मतलब क्या नाम है, आप जो अर्थराइटिस आपको बढ़िया थी, तो ये बताइए पेट कैसा रहता था आपका? पेट खराब रहता है। और अब वो पेट कैसा रहता है? मेरा बिल्कुल ठीक रहता है। अच्छा, और आप जो कह रहे थे कि मतलब क्या नाम है, दवा खा कर क्या प्रॉब्लम आती है? दवा खा करके, अंग्रेजी दवा खा करके पेट में गर्मी रहती थी, दवा का असर रहता था, कुछ और गैस भी आपका गैस भी नहीं बनती। अच्छा थोड़ा ये बताइए कि आपकी वीडियो बनने के लिए इस वीडियो पे आप क्या मैसेज देंगे लोगों को बताइए। एक दिन में करीब 9 टैबलेट खाते हैं तो इस उससे इनकी देखो, इनकी चमड़ी जो है ऐसी हुई है, इससे आपकी चमड़ी होती है बिल्कुल, चमड़ी बिल्कुल हो गई है, चमड़ी बिल्कुल बेकार हो गई है। पैरों की चमड़ी दिखा, इनके पैरों की चमड़ी सब खराब हो रही है। देखो ये सारे पैर, और पैर ऐसे हो गए जैसे कोई बुढ़े इंसान के होते हैं, ऐसे इनके पैर हो गए बिल्कुल बेकार। और एक दिन में इन्होंने 3 दिन में 17,000 रुपया खर्च कराया साइड के चक्कर में, और ये कहीं भी सही नहीं हो पाए। 1 साल से आप बराबर ट्रीटमेंट करा रहे हैं। दोनों कर चाहिए। दोनों टांग कर हुए लगाए, कमर से कूलू में लगाए, फिर यहाँ लगाए, फिर यहाँ लगाए, फिर एड़ियों में लगाए। 17 लग चुके हैं। अब भी जाए इधर लो, इधर देखो। अब जैसे ये चीजें तुम्हारे घुटनों का ऑपरेशन हो चुकी है, ये बना के ये घुटने, मगर इसका दर्द जैसे बनने के बाद में आपने पैसा खर्च किया, पैसा खर्च करने के बाद में कम से कम चले तो सही, दौड़ के भाग के चलना, तो चलने में तो कोई परेशानी नहीं है। मगर आज आप आज थोड़ा सा चेहरा दिखाओ। आज आप ये दर्द से, घुटने के दर्द से
को आप ऑलरेडी आराम बता ही देंगे और आप बता रही हैं 1 किलो में वेट भी कम होगा। ठीक है, दूसरी चीज ये आपके ऑपरेशन हो चुके हैं। हाँ, ये आपका ये बताइए, ये थोड़ा सा ऊपर तक आ जाता नहीं आता? अच्छा, ये ऑपरेशन हो चुका है आपका, बस इतना ही? दोनों का ऑपरेशन भी हो चुका है आपका, ये ऑपरेशन। मगर ऑपरेशन के बाद में भी आपका दर्द बंद नहीं है, मतलब चेंज हुए हैं वो घुटने इस तरीके से चेंज हुए हैं आपके। ये इन्होंने ये हिस्सा निकाल के, इतना हिस्सा निकाल के ये हाँ, ये जो मुंह जो किनारी है, तो ये क्या होता है, ये हमारी ओरिजिनल हड्डी होती है। तो इन्हें हम मोड़ के थोड़ा सा इन्हें, जैसे ये मान लो जैसे लोआब होता है या कुछ लोग ग्रीस कहते हैं, हाँ, जैसे वो चीज खत्म हो जाती है तो हम इसे रगड़ के धीरे धीरे दे लेते हैं। होगा कि आप अगर जमीन पे बैठना चाहें तो नहीं बैठने देंगे, क्योंकि ये हाँ नीचे नहीं बैठने देंगे। क्यों कि ये तुम्हारे अलग से अब इस पर रख जाते हैं, तुम्हारे घुटने इन दोनों पे रख जाते हैं। जो ये रगड़ खा रहे थे, अब जब आप चलती हैं ये आपस में ऐसे रख जाते हैं, क्योंकि ये जो गोल है, गोल सिस्टम आपका खत्म होगा। जो गोल चीजें जो जैसे आराम है ना, इसका ही आप पैसा खर्च करते हुए आ रहे हैं आज तक। जो जितना भी तुमने पैसा खर्च किया है इसी बीमारी का पैसा खर्च किया है। हिलाओ मत तुम, जहाँ खड़े हो एक जगह खड़े हो, उसे बार बार हिलाओ मत। पेन आ रहा है, ये आ रहा है ना, जो पेन उस वाले पैर में ना ऐसे पड़ा हुआ नीचे दब रहा है, वो उसमें पेन हो रहा है। अच्छा अच्छा, सीधा देखो चला दर्द नहीं आ रहा, लेकिन ये आ रहा है, इस पता चल रही हुई तुम्हें? रख दे फिर, रख दे। अब नहीं आ रहा, अब पैर ऊपर जा रहा है ना, उठा सीधा सीधा है ना। देखो उठा दे, दूसरा उठा दे। हाँ मुझे मालूम पड़ा था हुआ, बस बस अब जैसे हमने आपको क्या नाम ट्रीटमेंट दिया है, क्या नाम में आपके कायरोप्रैक्टिक द्वारा, तो आपको कैसा लगा? पहले से तो मेरे को पहले तो बहुत दिक्कत थी, बट अभी मैंने रिजल्ट देखा और आपने जब से मेडिसिन लेके आया और आज मैंने रिलैक्स देखा तो काफी बेटर इम्प्रूवमेंट है पहले से। अच्छा ये बताइए, जो पहले मेडिसिन किसी डॉक्टर की लेते थे वो मेडिसिन ले रहे हैं या बंद कर दी आपने? वो सब तो बंद कर दी। तो आप बस उससे आपको रिलैक्स लगा, अच्छा लगा? शोल्डरों में, दोनों में। अच्छा नेक में है, मतलब क्या नाम गर्दन में? अच्छा नहीं, और ये पीछे, आप पीछे चल रहा है, ये घोटू वगैरह में तुम्हें आराम मिलता है, ये सही हो, ठीक है, ये आपका आराम मिल रहा है। अब आपके ये और बिल्कुल फ्री, बिल्कुल फ्री।
अच्छी है, नहीं अभी दोबारा आएंगे देखेंगे। अब आ जाओ। ये दुनिया का सबसे बेस्ट इलाज है। इसमें ऑपरेशन भी काम नहीं करता, इसमें कोई दवा नहीं, कोई टैबलेट, कोई काम नहीं करती इसमें। जब ये 10 साल से इलाज करा रहे हैं, लेकिन कहाँ कराया है इन्होंने। इनकी कहानी पूछोगे ना तुम, इनका तो कम से कम पावर और क्या नाम है, पावर से ज्यादा ही वो निकाल दिया, ब्लड खून तक निकाल दिया ना, पेड़ से बांध के, पेड़ के सारे खड़ा करके पूरे में पट्टी बांध के। हाँ, और जो करके वो उस तरह जो करे, गाड़ी जो बनाते पहले बिना धार वाले उस तरह, उससे कट लगा दिए। कहाँ का लगाए थे कट? ये कट लगा दिए, जो करे खून इतना निकाल दिए तो वो बेहोश होगा। मेरा खून निकालने से इतना बेहोश होगा, ये बेहिसाब बेहोश होगा वो। अब तो सही, अब तो दर्द हल्का होगा खूब बढ़िया बढ़िया। हाँ गुड, ठीक है। अब आपको ज्यादा नहीं पड़ेगी तुम्हें बस। अरे ना रुक जा। लग रही है क्या? बिल्कुल सही हो जाओगे, सर्वाइकल से भी बिल्कुल सही हो जाओगे। अब कंधों में जो C7 सारा तुम्हारे कमर में भी 4-5 साल से दर्द है। ये हाँ 4-5 साल से दर्द है। और ये परेशानी ठीक है, ठीक ठीक। बस चल रही है C1 में, C2 में भी कर रही, इधर क्या नाम है, सर में दर्द तो आता ना आता है, आने अभी है। जिम में दर्द लड़ के नीचे। फर्स्ट क्लास, अच्छा बढ़िया। जिनके एक शोल्डर में, कौन से शोल्डर में दर्द है आपके? इस शोल्डर में काफी दर्द है, कितने टाइम से?
6 साल से इनके शोल्डर में दर्द है। और ये साइड का जो एक पैर में आता है तुम्हारा, ये कितने टाइम से? ये तो इसको 1 साल। 1 साल ही होगा। अच्छा, 1 साल से आपने काफी इलाज जगह जगह आपने इलाज करा लिया है, ठीक है, जगह जगह आपने इलाज करा लिया है। इनके पैर इस तरीके से छोटे बड़े ही पैर हो रहे हैं, साइड का वालों के ये पैर छोटे बड़े हो जाते हैं। और L4 S1 भी बैठी हुई है इनके, और C1 और क्या नाम है C1 और C6 और क्या नाम है C2, ये इनकी बैठी हुई है। तो इनकी उससे सर में दर्द आता है। तो इनके अभी सर्वाइकल बन चुका 6 साल करीब हो गए। तो हम मतलब देखते हैं इनके डिस्क उठाते हैं कैरोपैथिक द्वारा, तो जिससे इनका सर्वाइकल बहाल हो सके। ठीक है। वो मेहनत कभी करेंगी। तो ये अपनी गर्दन चेक कीजिए, गर्दन में कहीं दर्द तो नहीं है आपके? शोल्डर, ये शोल्डर में कौन से में इसमें दर्द आता है ना, ये जाने में ऊपर में तकलीफ आती है, ये दर्द आता है ना आपका, ये यहाँ आपका शोल्डर अटक जाता है, ठीक है, तो यहाँ का आपका शोल्डर अटक जाता है। ये भी अटक रहा है आपका, तो मगर ये काफी हल्का हो गया। चोटी के नीचे हाथ लगाइए, कमर का दांत बंद करते हैं आपके, ढीले छोड़िए और ढीले छोड़िए, बस छोड़िए। कमर का दर्द चेक करिए, शोल्डर चेक करिए, अपने कमर का दर्द चेक करिए, शोल्डर चेक कीजिए, कहीं कोई दर्द करके देखो, हिला कर देखो, आगे पीछे कैसे भी करके देखो, ऐसे देखो। अभी अटक रहे थे आप, आपके अब कहाँ है ये कहाँ है दर्द, ये बताइए। ये अब और कितने आपके मिलाए पे हाथों को, हमसे भी ज्यादा हो गए आपके। जैसे खुशी के साथ में थोड़ा सा जोर से। बढ़िया लगा तुम्हें इलाज? बेस्ट इलाज, इससे बढ़िया दुनिया पे इलाज नहीं है, ठीक है। आईटी ट्रीटमेंट नहीं लिया था आपने? लिया है। ये ऐसा जो हमारे लिए कंपनी ने मेडिकल प्रोवाइड कर रखा है, उससे लिया है, लेकिन कोई आराम नहीं मिला। अच्छा, नी में भी दर्द आगा था तो आपका? अच्छा, ये बताइए, जैसे आपके जो एक पैर में साइड का है, तो ये साइड का कितने टाइम से आपके? 10 साल हो गए। अच्छा, ये 10 साल से आपने कहीं दिखाया था? नहीं दिखाया था? दिखाया था, मगर जैसे कोई भी आपको कहीं रिलीफ नहीं मिला। अच्छा, ये हुआ कैसे, गिर गई थी आप क्या? बॉल लगी थी। अच्छा, बॉल लगी थी,
तो आपके मतलब बर्दाश्त कर रही हूँ तो कैसा लगा है? वैसे छोड़ो, राइट में ही है ना आपके? सीधी लेट जाइए, सीधी सीधी लेट जाइए, सब सीधा ले जाइए। ये थोड़ा सा भी ये छोटे बड़ा है वैसे बराबर का करते हैं, ठीक है? और इसलिए बिल्कुल सही हो जाएंगे। बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ। और मैंने मतलब 10 साल से प्रॉब्लम थी, मेरी बॉल लगी थी क्रिकेट वाली। जी जी जी। अब आपके पास ट्रीटमेंट लिया है मैंने, तो आपको बहुत अच्छा लगा? तो आप खुश हैं हमारे ट्रीटमेंट से? हाँ, बहुत। जैसे साइड का हो चुका है, एक पैर में आपकी प्रॉब्लम रहती थी और 10 साल से आपको तकलीफ थी, तो आज आप खुश हैं? हाँ, बिल्कुल आ रहा है। बिल्कुल आ रहा है, फर्स्ट क्लास है आप। अब आप अपनी जिंदगी फर्स्ट क्लास जी सकती हैं। जब आपके 10 साल से नहीं और 10 साल से मूव वगैरह लगाती रहती, बता रही थी, कभी पेन किलर ले ली, कभी मूव लगा ली, मगर आपकी प्रैक्टिस जारी थी उस 10 सालों से। ठीक है, आप खुश रहें और आप फर्स्ट क्लास रहें। बहुत बहुत आपको शुक्रिया। तनिज, अच्छा तनिज नाम है आपका? अच्छा, ये आप पे खड़ा नहीं हुआ जरा, है ना? पैरों से खड़ा नहीं हुआ जरा, गिर जाते हैं आप। पैरों से जो खड़े होते हैं तो आप गिर जाते हैं। तो ये कितने टाइम पहले से गिर रहे हैं आप? कितने दिन हो गए इसे? तुम बता दो। 15 दिन हो गए। अच्छा, 15 दिन से सब जगह दिखाया, ये आपका नीचे का हिस्सा काम नहीं कर रहा, जैसे पैरालाइसिस जो हो जाता है ऐसे ही तो होगा इनका हिस्सा, ऐसे ही तो होगा। अच्छा, ये बता, अब तुम्हारे सिर में दर्द भी आ रहा है? सिर में दर्द आ गया? अच्छा, देखते हैं सिर में दर्द कैसे आ गया। ठीक है, सिर में दर्द देखते हैं, थोड़ी सिर में दर्द देखते हैं। इसमें है ना, अच्छे बच्चे रोते नहीं है कभी, बस ऐसे ही रोते नहीं है अच्छे बच्चे, बस बस रोते नहीं है, रोते नहीं है इसमें अच्छे, बस बस इसलिए पैर पकड़ लें तुम, रोते नहीं है, बस घुटनों पैर रख, बस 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 हो गया, चुप हो जाओ बस। मेरा नाम मोहम्मद इलियास। मोहम्मद इलियास जी। अच्छा, ये जो शोल्डर में जो लगी है, ये आपको कैसे लगी थी? सिर्फ डिला उठा के इस तरीके से फेंक डिला बढ़ा दिया, शोल्डर में काम करना बंद कर दिया। अच्छा, ये बताया थोड़ा सा, ये कितना टाइम होगा आपको? हो गए तकरीबन 2-3 महीने। अच्छा, 2-3 महीने से ऐसा कोई आराम नहीं मिला, रिलीफ नहीं हुई आपको? अच्छा, उसके अलावा आपने दवा कहाँ से खाई है? मैंने ऐसे देसी पट्टी की 3-4 करवा ली, ये टूटे की दवाई देते वो करा ली, और डॉक्टरों से भी दवाई ली, मगर कहीं कोई आराम नहीं मिल रहा आपको? आराम नहीं मिला। अच्छा अच्छा, दूसरी चीज ये है कि कहने में कहाँ रहते हैं आप? बड़ी कसी डिवाइस। अच्छा, जैसे हम ये वाला हाथ लेके जा रहे हैं, जी ठीक है, इसमें कोई दुख आ रही है तुम्हारी? नहीं आ रही। अच्छा, ये कहाँ तक जा रहा है? जहाँ तक तरीके से जाता है तो ये दर्द होता है। अच्छा, ये करंट मार रहा है इस तरीके से? करंट नहीं होता, दर्द होता है। अच्छा, दर्द होता है, ये दर्द होता है। और ये ऊपर कहाँ तक जा रहा है? यही इतना कितने जा रहा है? एक मिनट, ऊपर आपका इतना जा रहा है, बस इतना है ये दर्द हो रहा है बहुत। अच्छा, पीछे कहाँ तक जाता है? पीछे ये पीछे यहाँ तक, बस पीछे, बस पीछे तो जा ही नहीं रहा, पीछे ले जाने में दर्द आ रहा है आपके? बहुत दर्द हो रहा है, ये दर्द आ रहा है, और ऐसे भी बहुत दर्द आ रहा है ऐसे करने में? ऐसे भी दर्द। तो कोई वजन भी नहीं उठा पा रहे होंगे? कोई वजन भी नहीं उठा पा रहे होंगे, है ना? तो इससे पट्टी को खोले, इससे तो आप कोई काम भी नहीं कर पा रहे होंगे? काम कर रहे हैं। अच्छा, ये दर्द आ रहा है, ये ऐसे दबाने से नहीं और हो रहा ये? है। नहीं है? नहीं, ये दबाने से, बस दबाने से कुछ नहीं हो रहा है, और सिर्फ उठाने में उठाने में हो रहा है। ऐसे कोई नहीं, न किसी ने दिखाया है। ये है, ये थोड़ा ऐसे करके देखो, करके किधर की दर्द आ रहा है? कोई सी साइड में मुंह के बना रहे थे दोनों लोग? हाँ, दोनों साइड देखो, कोई साइड में दर्द तो नहीं करते हैं? ये रख साहब, ऑफ कर दूं? और चल के देखो फोटो कैसे लग रहे? बिल्कुल फ्री हो गए, फर्स्ट क्लास, राइट, खूब कूद हो। अब ये पेशेंट है हमारे, क्या नाम है आपका? असगरी, और आप पनेटी रहती है, पीएससी तक बोलना, पीएससी
हाँ, तो ये बोलना रहती है, इनके स्टैंड डल चुका है, इन्हें डायबिटीज भी है, इन्हें सर्वाइकल बन चुका है और इनके क्या नाम है घुटनों में दर्द है और एक पैर में साइड का भी आ चुका है। मतलब इस उम्र में इतनी बीमारी आ चुकी है। और क्या नाम है, आप देख ही रहे हैं, ये पेट देख रही है, तुम क्या हालत हो रही है पेट की। ये अरे डायबिटीज कब से आपको है? कितनी? 2 साल से डायबिटीज है। अच्छा, ये तुम्हारा स्टैंड कितने टाइम पहले पड़ा? ये हो गई जनवरी हो जाएंगे 2 साल। जनवरी में 2 साल। अच्छा, जनवरी पौने 2 साल हो गए। और हार्ट की आप क्या नाम है, उसकी हार्ट की दवा परमानेंट कर ले रही है, डायबिटीज की आप परमानेंट ले रही है। अच्छा, और कोई पेन किलर लेती है वो नहीं लेती है? अच्छा, जब ज्यादा दर्द होता होगा जब पेन किलर लेती है, जब पेन किलर लेती है, जब से आप बीमारी चली आ रही है। आप बेफिक्र रहिए, आप बिल्कुल सही हो जाएंगे, बिल्कुल फिट हो जाएंगे। अरे मार दिया डॉक्टर साहब, अरे मार दिया बस मेरा ये बस कुछ नहीं धीरे छोड़िए, सांस लीजिए, धीरे छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, धीरे छोड़िए। दर्द आ रहा है मेरे ये अच्छा, बस सांस लीजिए, सांस छोड़िए और सांस लीजिए और धीरे छोड़िए और सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस लीजिए। छोड़ो, देखो, छोड़ो बिल्कुल, अरे कुछ नहीं है, धीरे छोड़ो, कुछ नहीं है, धीरे छोड़ो। अब एक काम करो, ये पैर मोड़ो, कमर के नीचे रखो, आ जाओ, बिल्कुल करेंगे सब, फांसी पे लटकाएंगे। जीवन मत दे देना गाड़ी को दूर से भी, जीवन मत देना गाड़ी में। थोड़ी भीड़ हो तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये C6 तुम्हारी उठा दी, मार दिया भैया, डॉक्टर साहब ने मार दिया। एक बार अब चेक करिए कैसा लग रहा है, बैठ के देख लियो। हाथों से बनाना, हाथों के सारे छोटी है, थोड़ा सा भी सहारा देना पड़ेगा। बैठ के देखियो, हल्के लग रहे हैं, बेहतरीन लग रहा है, बैठिए। कैसा लग रहा है? अब तो आपका खुशी आ गई चेहरे पे है, अब तो उम्मीद हो गई अल्लाह से कि मैं बिल्कुल सही हो जाऊंगा, फिट हो जाऊंगा। गर्दन चेक करिए, अपनी गर्दन चेक करिए, अच्छी लग रही है। सिर का दर्द कैसा महसूस हो रहा है इस टाइम? हल्का हुआ है। बस ये कि अल्लाह का एक शुक्र अदा कर दीजिए और दुआ करिए कि अल्लाह ताला सबको रोजी रोटी दे और मतलब हमें भी रोजी रोटी दे। हमें मतलब आपको ट्रीटमेंट देते हुए कितना टाइम होगा? 8-10 दिन हो गए। 8 से 10 दिन, मगर हमने 2 सीटिंग दी है, 8 से 10 दिन में 2 सीटिंग दी है आपको। अच्छा, 2 सीटिंग में आपको कितना आराम लगा? 2 सीटिंग में मुझे बहुत आराम है और माशाल्लाह मतलब मुझे बहुत आराम है। मैं मतलब कमर में और घुटनों में इतना दर्द था, कल मैंने कपड़े मशीन भी लगाई, किचन की सफाई भी कर ली और तब भी मुझे जैसे कमर अकड़ जाती थी मेरे, ऐसे करके नहीं बैठ पाती थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मुझे मतलब इतना काम करने के बाद भी। अच्छा, यहाँ जरा बैठ के देखिए, यहीं पे बैठ के देखिए, कोई बात नहीं, यहीं पर ये देखिए, उठ के देखिए, कैसा अच्छा सा लग रहा है। पहले बहुत तकलीफ थी, पहले बहुत परेशानी होती थी, अब तो ये है कि मुझे बहुत आराम है। तो मैं काफी लोगों से कह रखा है, उनको मुझे फायदा हुआ तो मैं आपको बताऊंगी। अब तो आप कह सकती हैं। हाँ, मैं कह सकती हूँ। अच्छा, दूसरी चीज ये देखिए, दुनिया का सबसे अच्छा कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट है। जैसे मान के चलिए बैक पेन हो, नेक पेन हो, तुम्हारे शोल्डर पेन हो, नी पेन हो, या कोई भी पूरी बॉडी में तकलीफ हो, जैसे आपका थायराइड है, बिल्कुल जड़ से जाएगा, बिल्कुल जड़ से जाएगा। ब्लड प्रेशर हो या स्टैंड बढ़ रहे, ये सब मतलब सही हो जाते हैं, फिर दोबारा जरूरत नहीं पड़ती। मतलब तो रास्ते में मैं चलती थी जैसे, तो थोड़ा सा भी ऊंचाई आ जाती थी, जैसे ऐसे करके मुझे पैर रखना पड़ता था ऊपर, तो मैं जो है क्या नाम है एकदम से घुटना मेरा मुड़ता नहीं था। अच्छा। अब तो मुझे सीधा रखना पड़ता था, सीधा रखना पड़ता। इस तरीके से चलती थी तो ऐसे मतलब
रखना पड़ता था, होता नहीं था। और शायद मैं कल भी काफी चली हूँ, तब भी मेरे मतलब कोई परेशानी है। मतलब आपको मतलब आप खुश रहिए और बिल्कुल आप सही होंगे। और आप बता रही थी सीढ़ी पे भी नहीं चढ़ा जाता था मुझे? हाँ, सीढ़ियों पे नहीं चढ़ा जाता था। जैसे स्कूल में मैं टीचिंग करती हूँ तो वहाँ पर चेयर पर बैठी रहती थी काफी देर तक, और उसके बाद जब मैं उठती थी तो मुझे जो है मतलब पैर ऐसे जाम हो जाते थे मेरे के, मतलब मुझसे ना तो ऊपर चढ़ जाता था ना नीचे उतर। इतनी परेशानी। आज अल्लाह का शुक्र है आपको बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा शुक्र लग रहा है। अल्लाह का शुक्र रहा तो अल्लाह के। ये बताओ, जब आई थी आप तो घुटनों में काफी दर्द था, बहुत चला नहीं आता था आपने। अच्छा, अब आपको कैसा लगता है घुटनों में? अब तो सही लग रहा है। सही लगा, फर्स्ट क्लास। अब ठीक हो? अब तुम्हारा लगवानापन मतलब खत्म हो गया? हाँ, लगवानापन दर्द तो नहीं है? दर्द फर्स्ट क्लास है, बेहतरीन। थोड़े जोर से बोलना है आपको। बेहतरीन है, बहुत दर्द बेहतरीन है। हाँ, अब हम ये कहते हैं कि देखो इनके कहने में घुटनों में दर्द था काफी, इनमें चलने फिरने में बड़ी परेशानी होती थी। किसी के घुटनों में दर्द है, कमर में दर्द है, सर्वाइकल या माइग्रेन डिस्क हो जाती है, ये हमारे पास 100% का इलाज है। या किसी के साइड का हो जाए, जैसे चलने फिरने में कोई परेशानी हो, या और कोई बॉडी संबंधित कोई भी तकलीफ है, जैसे मतलब बवासीर हो जाती है या भगंदर हो जाता है, ये हमारे पास 100% गारंटी के इलाज है। अगर आप नहीं सही हो पाती तो हम पैसा भी वापस करते हैं आपकी, हम इतनी गारंटी लेके चलते हैं। ठीक है।